और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। ये लो हमारा आ गया पार्सल। आ गई माल आ गया। एक हाथ से अनबॉक्सिंग करनी पड़ रही है, एक से कैमरा होल्ड किया हुआ है। ब्रश एकदम सॉफ्ट है। ये हमारी की है जिससे हम कीज़ को अलग करेंगे कीबोर्ड में से। ये ब्रश डिसलोकेट हो जाती है इससे। ये लिपस्टिक जैसा कुछ है, चलो छोड़ो। ढक्कन ये बहुत ही शार्प है। बिल्कुल शार्प ऑब्जेक्ट। स्पीकर वगैरह से कचरा निकालने के लिए, क्लीनिंग के लिए। ये बट थोड़ा गंदा हो गया है क्योंकि मैंने इसका रिव्यू पहले ही कर लिया है, जो मैं आपको इस वीडियो के आगे दिखाता हूँ कीबोर्ड क्लीनिंग करके। हमारी सारी कीज़ निकल चुकी हैं, तो अब हर की को क्लीन करके वापस से लगाते हैं इसी तरह से। साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी।